डंप कैपेसिटी 2.90 मीटर, रिज कैपेसिटी 5.05 मीटर, 120 लीटर वाटर कैपेसिटी का टैंक और थोड़ा सा अलग दिखने वाला कलर। ये मेरे साथ में है JCB का 3DX हाइड्रोजन। खास बात यह है कि ये हाइड्रोजन इंजन के साथ में आने वाला बैको लोडर है, जहां पर आपको 7 से 8 किलो तक की हाइड्रोजन फिल करने के लिए यहाँ पर टैंक दिया गया है। हालांकि अभी सेल में नहीं है, भविष्य में आएगा, लेकिन आपको कैसा लग रहा है आप मुझे कमेंट में बताएं और ऐसे ही वीडियो के लिए फॉलो करें।